पेट के मांसपेशी या डायफ्राम में दबाव होने लगता है, ऐंठन होने लगता है, तो उसकी वजह से हिचकी आने लगते हैं। हालांकि हिचकी आने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि बहुत जल्दी जल्दी खाना खाना, या बहुत ठंडी चीज़ें खाना या पीना, या तो बहुत तीखी चीज़ें खाना। इस तरह के बहुत सारे वजह हो सकते हैं। हालांकि हिचकी यदि 1 या 2 बार आ रही है तो यह सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन यदि बार बार आ रही है तो आपको डॉक्टर से परामर्श लेने की ज़रूरत है। दोस्तों, यदि आपको हिचकी आ रही है तो आप थोड़ा सा ठंडा पानी उस समय पी सकते हैं, या तो फिर हल्के गर्म पानी में थोड़ा सा नींबू का रस, थोड़ा सा पुदीने के पत्ते का रस और हल्का सा नमक डालकर पीना है। इससे भी आपको काफ़ी आराम मिल सकता है। और एलोपैथिक मेडिसिन की बात करें तो एलोपैथिक मेडिसिन में कुछ वैकल्पिक दवाओं के बारे में हम लोग आज बात करेंगे, जैसे कि मुकेजल लिक्विड है, या कोई भी एंटासिड लिक्विड ले सकते हैं। साथ में पेंटाप्राजोल के साथ लियोसल्फ्राइड ले सकते हैं, और मेटोक्लोप्रामाइड है अथवा बेक्लोफेन वगैरह ले सकते हैं। इससे भी आपको काफ़ी आराम मिल सकता है।